क्या आपने कभी सोचा है कि पुराने समय में कबूतर से ही क्यों चिट्ठी भेजी जाती थी, काले कौवे से क्यों नहीं? क्योंकि कबूतर गोरा होता है, इसलिए नहीं, बल्कि वो बहुत ही इंटेलिजेंट और पूरा का पूरा जीपीएस होता है। क्योंकि अगर आप एक मसक्कली को डब्बे में बंद